सर्दियों का मौसम आ चुका है। बदलते मौसम के कारण घर घर में सर्दी, जुखाम, आंख से पानी आना, छींक, नाक से पानी बहना, गले में खराश, खांसी एक आम बात हो चुका है। तरह तरह का खांसी का सिरप मार्केट में अवेलेबल है। आप सोच रहे हो कौन सा ले कौन सा ना ले। तो जिसका वेट कप है, बलगम वाला खांसी है, उसके लिए क्या करना चाहिए, क्या सिरप है, ये डॉक्टर रेड्डीज का है, बहुत अच्छा है। ब्रोजिडेक्स नाम है। आपने इस सिरप का नाम तो सुना ही होगा, बहुत अच्छा सिरप है। इसका कीमत है थोड़ा महंगा है, 142 रुपया है। और आपका गले में खराश हो रहा है तब भी उसको ठीक करते हैं, और जो भी बलगम है उसको नरम करके वो बाहर निकाल देते हैं।